गुलिस्तान न्यूज़ के फेसबुक लाइव में आपका खुश आमदेद है। वादी कश्मीर में गुज़िश्ता कई दिनों से मौसम की सूरत हाल और जहां जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ बारिशें, तेज़ आंधी और चालाबारी की वजह से मेवा बागात को नुकसान हुआ है, जानी माली नुकसान हुआ है। ताहम इस दौरान कुछ देर पहले महकमा मौसमियात ने फिर से पेशन गोई की है कि अगले जो 4 से 6 घंटे हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट होंगे। फिलहाल हम श्रीनगर के शोराए आफा डल लेक पर है। आप देख सकते हैं इस पेशन गोई के बाद ही यहाँ पे जो सेफ्टी जैकेट्स है वो यहाँ पे तैयार रखे गए हैं और जो भी टूरिस्ट्स यहाँ पे है, जितने भी सयाह है, और उनसे कहा गया है कि इन 4-5 घंटों के दौरान बड़ी एहतियात बरतें और कोशिश करें कि जो शिकारा राइडिंग है वो उसे अवॉइड करें, क्योंकि इन 4-5 घंटों के दौरान तेज़ बारिशें हो सकती है, तेज़ हवाएं चलने के इम्कानात है, चालाबारी तेज़ हो सकती है। और इस सिलसिले में तमाम लोगों से कहा गया है कि खासकर वो इलाके जो प्रून एरियाज़ है वहाँ लोग सेफ्टी मेजर्स ले घर से बाहर निकलने से गुरेज करें। लेकिन जो ये तस्वीरें आप देख रहे हैं फ़िलहाल ये डल लेक की है। आप देख सकते हैं कि जो आपको टूरिस्ट्स अगर कोई नज़र भी आ रहा है राइडिंग करते हुए, लेकिन उन्होंने सेफ्टी जो जैकेट्स है या सेफ्टी मेजर्स भी आप कह सकते हैं उसका ख्याल रखते हुए इस्तेमाल किया है। और ये डल लेक की तस्वीरें हैं शाम की, और साथ ही ज़बरवन पहाड़ की तस्वीरें देखिए। सीनियर कैमरा पर्सन समीर वानी, फिरदौस नजार मेरे साथ है, आपको दिखा रहे हैं। और ये बिल्कुल पूरी तरह से अंधेरा छाया हुआ है, घने बादल है और हल्की सी बारिश भी अब जो है वो शुरू हुई है। और ये जो तस्वीरें हैं डल लेक से आप बराह रास्त इस वक्त गुलिस्तान न्यूज़ पे देख रहे हैं। और बिल्कुल आप देख सकते हैं ये जो शिकारा यहाँ पे इनके ऊपर आप देख सकते हैं जो सेफ्टी जैकेट्स है वो यहाँ पे इन्होंने रखी है, ताकि जो एडवाइजरी अभी फ्रेश महकमे मौसमियात ने इशू की है जिसमें कहा गया है कि फ़िलहाल ट्रैवल भी उन इलाकों में ना करें जो बड़े डेंजर इलाके हैं। और साथ साथ आप देख सकते हैं जो यहाँ पे वाटर पुलिस है, जो रिवर पुलिस है वो यहाँ पे और इनके साथ SDRF की भी टीम है। और यहाँ से जितने भी टूरिस्ट्स हैं, आम लोग हैं, और इनको ये यहाँ पे इस एडवाइजरी के हवाले से जानकारी फराहम कर रहे हैं, ताकि जो मौसम की इस वक्त सूरत हाल है इसमें कोई जानी नुकसान ना हो। और ये जो तस्वीरों में आपको नज़र आ रहा है ये शिकारा, और साथ साथ बोट में जो ये आवाज़ आपको सुनाई दे रही है, ये रिवर पुलिस और SDRF की टीमें हैं जो इस वक्त यहाँ पे तैनात है। और बीच में ये टूरिस्ट्स को स्पेशली यहाँ पे अवेयर कर रहे हैं, सो दैट कि जो एडवाइजरी इशू कर दी गई है महकमे मौसमियात की जानिब से कि जो आने वाले 4 से 5 से 6 घंटे जो है ये बड़े इम्पॉर्टेंट है। इम्पॉर्टेंट इन द सेंस के तेज़ बारिशों का इम्कान है, तेज़ हवाएं आंधी चल सकती है, और साथ साथ कहीं पे लैंडस्लाइड्स या मड स्लाइड्स का भी खतरा है। और प्रोन इलाकों में जहाँ पे स्ट्रक्चर्स लूज स्ट्रक्चर्स हैं जिनको गिरने का खतरा है, वहाँ से भी लोगों को से कहा गया है कि एहतियात बरतें, वहाँ पे नज़दीक ना जाएं। और ये बिल्कुल आप देख सकते हैं कि सेफ्टी जो जैकेट से आपको हम दिखा रहे हैं कि इसलिए कि जो एडवाइजरी इशू कर दी गई है, फ्रेश एडवाइजरी MET डिपार्टमेंट की तरफ से, उसके पेश नज़र यहाँ पे इन मेजर्स को जो है यहाँ पे इंश्योर किया जा रहा है, सेफ्टी मेजर्स को। सो ये फ़िलहाल तस्वीरें हैं डल लेक की, और हल्की सी बारिशें शुरू हुई है और हल्की हल्की अभी हवाएं भी चल रही है। लेकिन जिस तरह से हमने कहा कि ये प्रेडिक्शन है और पेशन गोई के पेश नज़र जो है इस तरह के एहतियाती तदाबीर यहाँ पे लिए गए हैं। और साथ साथ दीगर इलाकों से भी हमें यही इतलात अभी मौसूल हो रही हैं। और जहाँ जिस इलाके से आप हमें अभी देख रहे हैं या ज्वाइन कर चुके हैं इस लाइव ब्रॉडकास्ट में, आप भी हमें अपने इलाके की तफसीलात से तफसीलात दे सकते हैं। माजिद खुर्शीद भट्ट कोकरनाग से बता रहे हैं कि कोकरनाग में इस वक्त हैवी रेनफॉल इन कोकरनाग एरिया, वहाँ तेज़ मूसलाधार बारिशें अभी हो रही है। जिस तरीके से हमने देखा कि जम्मू खित्ते के अंदर ये जो सुबह से हालात बने हैं या कल शाम से हालात बने, खासकर जो रामबन इलाका है
वहाँ जो तबाही हुई है लैंड स्लाइड्स की वजह से 3 लोग वहाँ पे अपनी जान भी गंवा बैठे हैं। सो इस सारी सूरत हाल के बीच में इंतज़ामिया की कोशिश है कि लोगों के जान और माल को बचाया जा सके, और इसलिए ऐसा ना हो कि हम शिकारा राइडिंग की खुशी में या इसके शौक में अपनी ऐसी गलती ना कर बैठे कि जहां हमारी जान को भी खतरा हो। सो अभी बारिशें यहाँ पे शुरू हुई है और हवाएं भी चल रही है, और जिस तरह से हमने कहा कि आपके इलाके में अभी क्या कुछ अपडेट है, लेकिन मेरे बैकग्राउंड पे आपको ये जो खूबसूरत शाम की तस्वीरें नज़र आ रही है ये शोहराई आफाक डल लेक की है, जो कि श्रीनगर में वाक़या है ज़बरवन पहाड़ों के दामन में। और यहाँ पे हालांकि जिस तरह से हमने कहा कि एडवाइजरी में एमिटी ने कहा है कि शिकारा राइडिंग को फिलहाल 2-3 घंटों तक इंतजार अवॉइड करें, लेकिन इसके बावजूद भी शिकारा राइडिंग यहाँ पे हो रही है। लेकिन साथ साथ अगर शिकारा राइडिंग हो भी रही है, लेकिन इसमें सेफ्टी मेजर्स को यहाँ पे जो है फॉलो किया गया है। जो जैकेट्स है, सेफ्टी जैकेट्स, वो यहाँ पे पहन के हैं जितने भी टूरिस्ट्स आपको नज़र आ रहे हैं। लेकिन अब बारिशें शुरू हुई है, हल्की सी अभी बारिश हो रही है, लेकिन जिस तरह से मौसम की सूरत हाल है और ये आसमान पे घने बादल छाए हुए हैं, और साथ साथ जो ज़बरवन पहाड़ है बिल्कुल आप देख सकते हैं कि कितने घने बादल छाए हुए हैं, और पूरा अभी शाम का वक्त है, समय है, और इस सब के बीच में जो है अंधेरा भी छा रहा है, लेकिन बादल इतने हैं कि अंधेरे में और ज़्यादा अंधेरे में इजाफा हो रहा है। बहरकैफ अपने इलाके से हमें अपडेट करें, और साथ साथ अपनी जान अपनी माल का भी ख्याल रखें। जितनी भी एडवाइजरी में आपको इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं उसको ज़रूर फॉलो करें। वीडियो जर्नलिस्ट समीर वानी फिरदौस नज्जार के साथ इमरान आइकू, गुलिस्तान न्यूज़, डल लेक, श्रीनगर।